ट्रेन को इसकी पूरी रफ्तार के साथ उस विशाल से बने हुए गड्ढे की ओर भेज रहा हूँ। हम अनगिनत कार्स को भी क्रैश करने वाले हैं और हजारों असली बमों को फोड़ने वाले हैं। यहाँ तक कि एक कार पर 10 जेट इंजन लगाने वाले हैं ताकि आपको आज तक के सबसे कमाल के एक्सपेरिमेंट्स दिखाए जा सके। और शुरू करते हैं घर के अंदर लगभग 1 लाख पटाखे भरने से। प्लीज इसे अपने घर में बिल्कुल ना करें। तो इस एक्सपेरिमेंट के लिए सभी बॉयज एक एक डमी को मेरे नए घर में छुपाने वाले हैं। देखते हैं वो बच पाते हैं या नहीं। पानी और आग मिलते नहीं है तो मेरा ये डमी जरूर बचने वाला है। मेरा वाला फ्रिज के अंदर है। जल्दी से घर के अंदर चलो। चलो इस घर को उड़ाते हैं और संभल कर, अगर गलती से इसे दबा दिया तो घर उड़ जाएगा। ओह माय गुडनेस। तुम्हारा मैनिकन कहाँ है? बाथटब। फ्रिज। वॉशर के नीचे। तरीक सामने ही है। ओह हाँ, वहीं पर बैठा हुआ है। ऐसी चीज आपने जिंदगी में कभी नहीं देखी होगी। 5, 4, 3, 2, 1 धमाका किया जाए। ओह माय गॉड, क्या बात है। अरे वो घर कहाँ चला मुझे गया? तो वह नजर भी नहीं आ रहा। ओह माय गॉड। मुझे नहीं लगता हमारे मैनिक्विन्स बच पाएंगे। और वो घर पूरी रात तब तक जलता रहा जब तक उसका एक भी कतरा नहीं बचा और उसके साथ सभी मैनिकिन्स भी जल गए। अगला एक्सपेरिमेंट हम करने वाले हैं टग ऑफ वॉर कंपटीशन असली मिलिट्री टैंक और इन 2 स्कूल बसेस के बीच। हारने वाला गिरेगा इस गड्ढे में। टैंक तो बिल्कुल नहीं हारने वाला है। शायद हम हारने वाले हैं। नहीं हरगिज़। जाहिर है कि लोग इन गाड़ियों में नहीं बैठ सकते क्योंकि गड्ढे में गिरकर वो मर जाएंगे। तो ये रिमोट इस टैंक को कंट्रोल करता है। ये लीगल लग रहा है। 3, 2, 1 चलो। शुरू करो। मैं अभी पूरी स्पीड में हूँ। तुम तो गए बॉयज। नहीं। वो गिरने वाली हैं। ओह माय गॉड। ओह माय गॉड। वो देखो वो गिर रही है। ओह, ओह माय गॉड। हॉर्न की आवाज सुन रहे हैं आप? उनके हॉर्न्स बज रहे हैं। हम नीचे गड्ढे में जा रहे हैं ताकि उन बसेस का हाल देख सकें। ओ नहीं, ये क्या God. कर रहा हूँ मैं? मुझे ऐसे नीचे नहीं देखना चाहिए। हिलना बंद करो। मैं कहाँ हिल चलो रहा हूँ? ठीक है। हम गड्ढे में आ गए। ओह माय गॉड, इसका हाल तो देखो। बस को लगा ही कैसे कि वो टैंक को हरा सकती है। मुझे नहीं लगता लगा होगा। आगे इस वीडियो में देखिए, एक ट्रेन उस ट्रैक से आने वाली है और सीधे इस गड्ढे में गिरने वाली है। पर वैसा करने से पहले ये है पूरे $50,000 और इनके चारों तरफ हैं कई हजार किलो के TNT और ये हैं विल। कैसे हो दोस्तों? उस क्रेट को देख रहे हो? हाँ? अरे नहीं। वो वाला बारूद इस बारूद का 1% भी नहीं था। हम यहाँ सेफ तो है ना? हाँ, तुम्हें कुछ नहीं होगा। ये लो मेरा क्रेडिट कार्ड। चाहे जितना भी खर्च कर लो पर इन 50,000 को बचा लो। चाहे कुछ भी इस्तेमाल करो, लकड़ी, ईंटें या फिर स्टील, पर इन पैसों को बचा लो। और उस TNT के फटने के बाद जितना भी पैसा बचेगा वो तुम्हारा। तो दीवारें बनाओ। ठीक है, तब तो ये 50,000 मेरे ही होंगे। मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ होगा। सबसे पहले विल ने इन पैसों के इर्द गिर्द 12 इंडस्ट्रियल वाटर कंटेनर्स को रखा और उनमें 9,000 लीटर पानी भर दिया। मुझे पूरा यकीन है कि जिमी के TNT इसकी धज्जियां उड़ा देंगे। और वैसा ही होगा क्योंकि इतने TNT का सामना ये कभी नहीं कर पाएगा। और इसी दौरान हम और एक एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। हमारे पहले वीडियो में हमने कार में एक जेट इंजन लगाया था और वो कार 8 बसेस को पार कर पाई थी। तो इस बार हमने 10 जेट इंजन लगाए। देखते हैं ये 10 गुना दूरी पार कर पाएगी या नहीं। जब वो कार इस रैंप से होकर जाएगी तो सभी बसेस के ऊपर से होकर झाड़ियों में चली जाएगी। मुझे लगता है कि पहले बस तक ही जाएगी। हम कभी भी एक बात पर राजी नहीं होंगे। ये करंटली उस कार के अंदर ही है, तो जो कार देख रही है ये भी देख रहे हैं। क्रिस, अच्छा, हमें हट जाना चाहिए। हाँ, हम रॉकेट कार भेज रहे हैं। ओह अच्छा। 3, 2, 1 जेट कार भेज दो। वो कार हमारी तरफ आ रही है। सिग्नल टूट गया है। शायद हमें भागना चाहिए। बस उसे सीधा ही कर रहा हूँ। ओह माय गॉड, क्या बात है। वो रुको रुको। अरे सर, वो देखो। रैंप तोड़ हम दिया। कामयाब हो गए हैं। हाँ, हमारी जेट कार ने आराम से सभी 12 बसेस को पार कर लिया और जमीन में गड्ढा भी कर दिया। जरा देखो ये इंजन कैसे बाहर आकर गिर गया। हाँ, अब भी धुआं निकल रहा है। ओह, लीक हो रहा है। ओह, धुआं आ रहा है। और अब हम वापस गड्ढे पर आ गए हैं। अगर हम इस गड्ढे में कूदते हैं पूरे 1000 बॉल्स के ऊपर तो क्या हम बचेंगे? मैं जानना चाहूंगा। नोलन पकड़ो। क्या पकड़ूं? हम क्या कर रहे हैं? गुड बाय। ओह, ये कैसा निशाना है? अच्छा हमारे पास और मैनिकन्स हैं। क्या ये बचेगा? ए, जय जय।
इस दौरान विल पूरी मेहनत करके अपने 50,000 को बचाने की कोशिश कर रहा है और सोचा नहीं था कि ये इन्हें बचाने में इतना सीरियस हो जाएगा। पिछले 5 दिनों में मैंने कुछ प्रोफेशनल्स हायर किए हैं और हमने पहले ही सिंडर ब्लॉक वॉल बना ली है और गद्दे भी डाल दिए हैं। हम दूसरी वॉल बनाने में जुट चुके हैं। अब डायनामाइट इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तुमने सच में मुझे हैरान कर दिया है। ऐसा करें तो मैं इस TNT को डबल कर देता हूँ और साथ ही तुम्हारे पैसों को भी। तो $1,00,000 और डबल TNT। हाँ, पर बचा नहीं पाए तो कुछ नहीं मिलेगा। डील पक्की करो, डील पक्की करो। ठीक है, डील पूरी तरह से और मंजूर जब है। तक ये काम करता है, बॉयज और मैं बॉलिंग करते हैं और हमारे बॉलिंग बॉल्स हैं ये मैं कार्स। तबाही देखने के लिए तैयार हूँ। देखते हैं मुझे स्ट्राइक मिलती है या नहीं। हे, फर्स्ट बॉल स्ट्राइक। वो सीधी नहीं जा रही है। वो हमारी ओर आ रही है। हमें हटना चाहिए, हटना चाहिए, हटना चाहिए। नोलन, संभल कर। वो देखो, वो जंगल में जा रही है, वो घूम रही है, वो वापस आ रही है। ओह गॉड। वो देखो, वो कार अपने आप चल रही है। वो वापस आ रही है। टेक नंबर 2। ओह, ये एक परफेक्ट स्ट्राइक है। क्या बात है। कार की तबाही देखना पसंद है। और आपको बता दूं, वो पहली कार घूम ही रही है। आप देख रहे होंगे मैं और बॉयज कुछ ब्रांड न्यू डिजाइन पहने हुए हैं जिन्हें आप हमारे नए स्टोर से खरीद सकते हैं, MrBeast.store। 3, 2, 1। हमने shopMrBeast.com से स्विच कर लिया है, जो कि बहुत लंबा हट जाओ, था। हट जाओ, हट जाओ। अब हम हैं MrBeast.store। ओह माय गॉश, नहीं, ओहो। हम बस मरने ही वाले थे। मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि असली स्ट्राइक कैसे लेते हैं। ओके। देखो, असली स्ट्राइक इसे कहते किसी हैं। को भी ऑनलाइन कुछ भी बेचने के लिए एक .store डोमेन सबसे बढ़िया होता है। अब तक की सबसे बुरी स्ट्राइक, अब तक का सबसे बढ़िया स्ट्राइक। सच में कमाल का था। अगर आप एक स्टोर बनाना चाहते हैं तो वो एक .store डोमेन होना चाहिए ताकि आपके कस्टमर्स क्लियरली समझ सकें कि वो एक स्टोर वो है। काल की कार है। .com के विपरीत MrBeast.store दुनिया को बताता है कि ये वेबसाइट मेरा स्टोर है। ओह, MrBeast.store पर जाकर हमारी नई मर्च जरूर खरीदें, वो भी अभी, क्योंकि मैंने पैसे और TNT डबल कर दिए हैं। विल ने 7 लेयर्स का किला बना लिया है जो बना है 9,000 लीटर पानी से, गद्दों से और फिर एक सिंडर ब्लॉक वॉल, फिर से कुछ गद्दे, फिर एक दूसरी सिंडर ब्लॉक वॉल, फिर और 14,500 लीटर पानी और उसके बाद मिट्टी का मोटा सा एक ढेर। ये वाकई बहुत ही मजबूत होने वाला है। पर मैंने एक और लेयर बनाई जिसके बारे में जिमी बिल्कुल नहीं जानता। जिमी ने ये सपने में भी नहीं सोचा होगा। क्या? हे जिमी, मैं मेरे फेस्टिवल्स कैसे उड़ा सकता हूँ? वही तो बात है। और अब TNT को डबल करके विल के बंकर को चेक करने का टाइम आ गया है और मैंने यहाँ पर हमारे एक पिछले विनर को भी बुलाया है ताकि वो इसे उड़ाने में मदद कर सके। इस बटन के इंचार्ज तुम हो, इसे अभी मत दबा देना। Oh God, वो टाइम आ गया है। जब भी तुम तैयार हो बटन को दबाओ। मैं नर्वस हूँ। ओह माय गॉड, वो पैसे तो बिल्कुल नहीं बचेंगे। ओह माय गॉड, जरा उस धुएं के बादल को देखो। मुझे तो कुछ नजर नहीं आ रहा है। क्या वो ठीक है? देखो, शायद आसमान से पैसे बरस रहे हैं। नहीं, 7 दिनों की मेहनत पर धुआं छा गया है। क्या पता कुछ बचा भी होगा या नहीं। मुझे देखना है मेरे पैसे बचे हैं या नहीं। हम दौड़ क्यों रहे हैं? वो दौड़ रहा है इसलिए मैं भी दौड़ रहा हूँ। अरे क्या बात है, यहाँ बहुत सारे पैसे बचे हैं। धमाके के बाद पैसे गिने तो $95,000 से ज्यादा पैसे बचे हुए थे। मैंने अभी अभी $95,000 जीते हैं। $95,000 की बधाई हो। चलो अब देखते हैं कि गड्ढे में गिरकर ट्रेन का क्या हाल होगा। और अब वो पल आ गया है जिसका आप सभी को इंतजार था। ये ट्रेन इस ट्रैक से अपनी पूरी रफ्तार पर जाकर इस गड्ढे में गिरने वाली है। अगर आप इस ट्रेन पर होते तो कहाँ पर बैठते? मैंने को इनको कैबिन में रखता हूँ। ये टेक्निकली ट्रेन की सबसे सेफ जगह है। ठीक है, तुम्हें कुछ नहीं होगा। ठीक है, हम एकदम सामने बैठने वाले। अब तुम कहीं नहीं जा पाओगे। और हम इस फेस्टिवल बार को सामने रखने वाले हैं। हर्शीज खाना बंद करो, फेस्टिवल्स खाओ। हमने पूरी जिंदगी इस पल का इंतजार किया है। ये कमाल का होने वाला है। नोलन, ट्रेन को भेजो। ट्रेन आ रही है। चलो करते हैं। ओह माय गॉड, वो आ रही है। ओह माय गॉड, ट्रेन आ रही है। Oh my gosh! ओह, क्या बात है। मैंने ऐसी चीज अपनी जिंदगी में पहली बार देखी है। ये तो कमाल का था। हाँ, मेरा मैनेक्विन नहीं बच पाया। ट्रेन वर्सेस गड्ढा और गड्ढा जीत गया। उम्मीद है आपको मजा आया। इसे धमाके से खत्म करते हैं।
ये तो बहुत